कमिंग सर, कमिंग कमिंग, आइए सर, आइए, आपका स्वागत है सर, आइए, कमिंग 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 सर। सर बहुत लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं। उसका आईपीएस बनना सर बहुत सपना है। सर कुछ अपना स्ट्रगल सुनाइए। पैसा दिए बस सब कुछ बन गया। सब कुछ बन गए, आए सब कुछ बना दिया। इसका मतलब पढ़ने की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की। भारत नोटिफिकेशन है सर। सर किसको पैसा देना पड़ेगा सर बना देगा? मनोज सिंह। सर मनोज सर को पैसा देना। कैमरामैन मनोज सर का नंबर ले लो। सर कब देना पड़ता है सर पैसा? आप कब दिए थे सर पैसा? हो गया करीब 1 महीना। 1 महीना में बिना पढ़े आईपीएस? फिर कितना पैसा देना पड़ेगा आईपीएस बनने के लिए? 2 लाख रुपये। बनेगा आईपीएस? हट कैमरामैन रहो, सवाल पूछना मेरा जवाब है। सर कब बना देगा आईपीएस सर? मेरा मतलब कितना दिन में आईपीएस बना देगा सर हमको? ना पढ़ने वाला सर नोटिफिकेशन आ सके सर, थोड़ा बता दीजिए ना। करीब 2 तारीख को 4 तारीख। 4 तारीख को सर? 1 महीना 12 सुपर फास्ट सर्विस है तो सर नोटिफिकेशन है तो सर आईपीएस बनने का सपना रंगदारी के बारे में सर। सर थोड़ा रंगदारी कर सकते हैं सर, थोड़ा भूकंप मचा सकते हैं सर। रंगदार से सीख रंगदारी सीख रहे पहले आईपीएस तो बनने दो। एक स्टार है सर भोपाल बात में मचवा लेंगे, पहले पिस्टल दिखाई ना, कट्टा सर, कट्टा पिस्टल वही दिया। चली समियाना में ऐसे तुम्हारे चलते गोली। असली है सर। तो तेरे को क्या लगा नकली रंगदारी का? सर 1 मिनट सर, 1 मिनट। कैमरामैन मनोज सर का फोन लगाओ। लीजिए सर, हम अपना तो कर लिए, अब आप अपना कीजिए। दोगला कैमरामैन। ठीक है, हम पैसा भेजवा रहे हैं सर। कह रहा है भोपाल आईपीएस का पैसा पूरा भेजवा देना। थोड़ा न्यूज देख ले भाई, न्यूज। एक फर्जी आईपीएस अधिकारी की गिरफ्तारी हुई है। अरे पैसा मत भेजना। अरे कैमरामैन, क्या बोल रहे? अरे